लाइट मारला काय नाही पुरा नाही होता पुरान ट्रांसफार्मर खराब तीन साल का नाही चार्जिंग पुरान चार्जिंग का और पूरा हाल नहीं कर वो सब खराब बा बन नहीं जाएगी काय नहीं कौन हेलो दोस्तों, देखिए इसमें फाइनली वायरिंग जला हुआ था। इसका हम वायरिंग इसका चालू करके दिखाते हैं। बहुत शानदार स्पीड में चल रहा है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।